हेलो गाइस, मेरा नाम है अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं स्मार्टिक स्किल्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आपको व्हाट्सएप के अंदर जो वॉइस मैसेजेस है उसमें प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, ठीक है। आप अगर किसी को वॉइस मैसेज सेंड करते हैं उसमें ऑडियो जो है वो रिकॉर्ड नहीं होती, या आपका कोई जो है वो वॉइस मैसेज सेंड करता है वो वॉइस मैसेज प्ले नहीं होता, या उसमें कोई साउंड या ऑडियो जो है वो नहीं होती, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं आज की वीडियो में आप लोग को यही बताऊँगा, ठीक है। तो सिंपल ये है कि अगर व्हाट्सएप के वॉइस मैसेज में किसी भी किस्म की प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व करने के लिए सिंपल आपने करना क्या है। सबसे पहले जो आपने काम करना है वो ये है कि अगर आप वॉइस को प्ले करते हैं उसकी ऑडियो नहीं आती, आपको आवाज़ नहीं आती, तो आपने ये चेक कर लेना कि ब्लूटूथ तो ऑन नहीं है, ठीक है। अगर ब्लूटूथ ऑन है तो आपने इसको बंद कर देना है। होता क्या है कि आपका मोबाइल जो है वो किसी हेडफोन जो ब्लूटूथ के हैं या किसी ब्लूटूथ डिवाइस के साथ कनेक्ट हो जाता है, जिसकी वजह से जो है वो आपके पास जो है वो ऑडियो स्पीकर में नहीं आती, वो उस डिवाइस में जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो आपने ब्लूटूथ को सबसे पहले तो बंद कर देना है। उसके अलावा आपने क्या करना है, वॉल्यूम फुल कर देना है, ठीक है। अगर वॉल्यूम डाउन होगा तो फिर ये भी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। उसके अलावा आपने एक और काम करना है कि अपने मोबाइल को एक मरतबा रीस्टार्ट करना है, बंद करके ऑन करना है। कभी कभी आपको मोबाइल के अंदर कोई ग्लिच या बग आ जाता है जिसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ठीक हो गया। और उसके अलावा आपने क्या करना है कि प्ले स्टोर में जाना है, ठीक है। प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ सर्च बॉक्स के अंदर लिखना है व्हाट्सएप। व्हाट्सएप लिखेंगे तो आपके पास व्हाट्सएप ऐप आ जाएगी। आपने व्हाट्सएप ऐप को अपडेट कर लेना अगर अपडेट नहीं किया। जब आप व्हाट्सएप ऐप को अपडेट नहीं करते, ओल्ड वर्जन यूज़ करते हैं, फिर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपने व्हाट्सएप को लाजमी अपडेट कर लेना है और व्हाट्सएप को आपने प्ले स्टोर से ही इंस्टॉल करना है, ठीक है। कोई और अगर आप APK वगैरह यूज़ करें तो उसमें ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपने जो व्हाट्सएप की ऑफिशियल ऐप है उसको इंस्टॉल करना है और प्ले स्टोर से, और इसी को यूज़ करें, फिर ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो आपने क्या करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपने स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स में जाना है। ये ऐप मैनेजमेंट के नाम से ऑप्शन होगा, आपने इस पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपने CL ऐप ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अपने व्हाट्सएप ऐप को ढूंढ लेना है, नहीं तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप लिखें तो व्हाट्सएप ऐप आपके पास आ जाएगी। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर अपने फोर्स स्टॉप ऑप्शन पर क्लिक करना है, ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, परमिशन में आना है और यहाँ पर सभी परमिशन अलाउ कर देनी है, ठीक है। अगर कोई परमिशन अलाउ नहीं है तो जितनी भी परमिशन है ये सब आपने अलाउ करनी। जब आप परमिशन अलाउ नहीं करते फिर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इस तरह सारी परमिशन अलाउ कर देनी है, जैसे मैं अलाउ कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद भी ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। उसके अलावा आपने एक और काम करना है, स्टोरेज एंड कैशे के अंदर आना है, सिर्फ क्लियर कैशे करना है, ठीक है। क्लियर स्टोरेज नहीं करना, वरना आपके व्हाट्सएप के अंदर जितनी चैट्स जितना डाटा वो डिलीट हो जाएगा। तो सिर्फ क्लियर कैशे करना है, ठीक है। उसके बाद चेक करें तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। अच्छा, अगर आपके पास इस तरह का इशू हो रहा है कि आप अपने कान के पास लेके जाते हैं और वॉइस नोट प्ले करते हैं, ठीक है, और आवाज़ जो है बहुत कम आती है, तो आपने कान से दूर रख के जो है वॉइस नोट प्ले करना है, ठीक है। क्योंकि मोबाइल के अंदर एक सेंसर लगा होता है, वो समझ लेता है कि आप जो है वो मोबाइल जो है वो कान के साथ लगाया हुआ है, तो वो सेंसर ऑन हो जाता है। जो आपका मोबाइल है वो बेसिकली इसको कहते हैं प्रॉक्सिमिटी सेंसर, उस पर शिफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपने कान से दूर रखना है और उसके बाद जो है वो वॉइस नोट सुनना है, तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। उम्मीद है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आपने लाइक ज़रूर करना है।